Hey guys, today I'll do 2 नहीं 3 नहीं 4 अनबॉक्सिंग्स। तो एक पैक है, उसके अंदर ये 4 चीज़ें हैं, तो उसको मैं कह रही हूँ 4 अनबॉक्सिंग। और 1 चीज़ एक और है, तो उसे मिला के 5 अनबॉक्सिंग्स। तो अब हम चलते हैं 5 अनबॉक्सिंग्स करने के लिए। तो फर्स्ट हम चले जाते हैं बटरफ्लाई मतलब कि फेरी पैक की ओर। तो ये है हमारी फेरी पैक। ये हमारी इसमें फेरी की ये विंग्स है, तो हम इसको ओपन कर लेते हैं और फिर दिखाते हैं कैसी क्वालिटी है। तो ये देखिए, ये मैंने वाइट कलर का बटरफ्लाई टाइप्स बट फेरी वाले ये मंगाया है विंग्स। तो इसे हम अभी पीछे देखिए ऐसे पहन सकते हैं, मतलब दिख नहीं रहा है, पता नहीं पूरा किस रूप में। अपनी दादी से दादी तो ये देखिए, हम इसे ऐसे पहन सकते हैं और ये देखिए हमारे ऐसे रेडी हो जाता है। मैं आपको ये था हमारे विंग्स। अब हम इन्हें उतार लेते हैं। ये आसानी से उतर जाएंगे, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज ये इलास्टिक है। बस ये देखिए, इलास्टिक को हमें पहनना होता है यहाँ पर बस। और इसमें सॉरी, इसमें 3 अनबॉक्सिंग्स होती हैं। हाँ, तो हमारे पास अनबॉक्सिंग्स होंगी। और ये देखिए, ये हमारा 1 हेयर बैंड, एकदम क्यूट सा यार। तो बात कर लेते हैं अब इसकी। ये देखिए, इसमें बटरफ्लाइज भी लगी हुई हैं और ये पूरा हेयर बैंड है, इसके साथ ही आया है। और अब हम चलते हैं इसकी मैजिक फेरी स्टिक की ओर। ये देखिए, तो अब हम नेक्स्ट आइटम की ओर चलते हैं, इससे मैजिक करके आब्राकडाब्रा गिली गिली आब्राकडाब्रा गिली गिली गिली। ये आ गया हमारा नेक्स्ट 1 मोर आइटम। तो फर्स्ट हम इस आइटम को साइड रख देते हैं। तो अब हम चलते हैं कि इस मेरा ब्यूटीफुल आइटम की ओर। ये है एक मैजिक वॉन्ड। इसमें क्या होता है कि एक्चुअली इसमें लाइट जलती है, ब्यूटीफुल सी, और इसमें गाना बजता है, और इसमें एक स्कैनर है एक्चुअली। तो स्कैनर पे हम क्लिक बस ऐसे रखते हैं अपनी उंगली, तो एक्चुअली गाना और सब स्टार्ट हो जाता है। मैं आपको दिखाती हूँ उसको चला के। चलिए हम इसकी ओपनिंग कर लेते हैं, अनबॉक्सिंग। ये बहुत ब्यूटीफुल होने वाला है। ये हमने इसकी अनबॉक्सिंग ऐसे कर ली। अब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। ये हमने निकाल लिया है। ये देखिए कितना सुंदर है। मैंने एक्चुअली गलती से स्कैन कर दिया था, और मैं आपको दिखाती हूँ स्कैन करके। ये एक हार्ट से आपको दिख रहा है ना यहाँ पर, ये तो इस पर ऐसे स्कैन करते हैं। देखिए, ये ऐसे एकदम गाना गाने लगता है और लाइट बजाता है। मैं आपको फिर से दिखाती हूँ। मैं आपको इसके साथ एक स्टाइल करके दिखाती हूँ गाइस।
आज की हमारी अनबॉक्सिंग। तो ये है हमारी अनबॉक्सिंग आज की। और अगर आपको मेरी क्यूट सी चीज़ें बहुत सुंदर लगी, अच्छी लगी, तो इस चैनल को, जो मेरा चैनल है कियास चैनल, इसे सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट भी ज़रूर करिए। तो बाय गाइस, हैव अ नाइस स्लीप एंड हैव अ नाइस डे।